नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल रविनय मेडिकेयर में। दोस्तों आज हम एक प्रोडक्ट का रिव्यू करने वाले हैं जिसका नाम है जीडेक्स कफ सिरप। जीडेक्स कफ सिरप दोस्तों सूखी खांसी, एलर्जिक कफ में यूज होने वाला एक कफ सिरप है। कितनी भी कष्टकारी, कितनी भी तेज़ खांसी हो, आपको सूखी खांसी हो जिसमें मेनली म्यूकस यानी कि बलगम बाहर नहीं आता है, या तो किसी एलर्जी की वजह से होने वाली जो खांसी है, उस कंडीशन में जीडेक्स कफ सिरप का आप यूज़ कर सकते हैं। अगर हम इसके कंटेंट्स की बात करें दोस्तों, तो इसमें मेनली दो कंटेंट्स होते हैं। एक होता है डेक्स्ट्रोमेथार्फिन और दूसरा होता है क्लोरफेनिनामाइड माइलेट। दोस्तों इसमें डेक्स्ट्रोमेथार्फिन की अगर बात की जाए तो इसमें 10 mg होता है ईच 5 ml, और क्लोरफेनामिन माइलेट जो कि एक एंटी एलर्जिक होता है, ये होता है दोस्तों 2 mg पर 5 ml। अब दोस्तों अगर हम इसके डोजेस की बात करें तो खांसी में इसको आप 10 ml सुबह दोपहर शाम 3 बार ले सकते हैं, यानी कि 2 टीस्पून लिखा हुआ है इसमें, यानी कि 10 ml सुबह दोपहर शाम ले सकते हैं। और डॉक्टर रेड्डी का यह प्रोडक्ट है जीडेक्स कफ सिरप, और इसके प्राइस की बात की जाए तो इसका 158 रुपीज़ मार्केट प्राइस MRP है। तो दोस्तों कह सकते हैं कि कितनी भी खतरनाक सूखी खांसी हो जिसमें म्यूकस बाहर ना आ रहा हो, बलगम बाहर ना आ रहा हो, साथ ही साथ एलर्जिक कफ हो, यानी कि ज़्यादा धूम्रपान करने से, सिगरेट बीड़ी पीने से, तंबाकू का सेवन करने से, या किसी भी प्रकार की एलर्जी के कारण होने वाली जो गले में खराश है, गले में खुजली के कारण होने वाली जो खांसी है, उन सभी कंडीशंस में जीडेक्स कफ सिरप का आप यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों जानकारी कैसी लगी बताइएगा। साथ ही साथ चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि आगे भी इसी प्रकार की आपको जानकारी मिलती रहे। धन्यवाद।